والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میرے بہت محترم دوستوں اور بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ میں اللہ جل جلالہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے اس وقت اس مسجد میں آپ حضرات سے ملاقات کا شرف عطا فرمایا اور سید دراز سے دل میں خواہش تھی کہ وادی کاغان کے اس علاقے میں ناران وغیرہ کے آس پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے قدرت کے جو معجزے دکھائے ہوئے ہیں اور حسن و جمال کی جو دنیا اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بسائی ہے اسے دیکھنے کی آرزو تھی اور یہ خیال بھی دامنگیر رہتا تھا کہ مجھے اللہ نے بہت دنیا دکھائی ہے لیکن ہمارے اپنے ملک کا یہ حصہ ابھی تک دیکھنے کا اتفاق نہیں ہوا تھا. آتے ہوئے اس لیے تأمل ہوتا تھا اور خوف ہوتا تھا کہ میں عمر کے اس حصے میں طویل سڑک کے سفر کا عام طور پر متحمل نہیں ہوتا اور اپنی کمزوری کی وجہ سے آنے میں ہمیشہ یہ رکاوٹ رہتی تھی. اللہ تبارک و تعالی ہمارے بہت قیمتی دوست جناب سینیٹر طلحہ محمود صاحب کو اللہ تعالی جزائے خیر عطا فرمائے کہ انہوں نے ہمت بھی بندھائی اور سارا سفر کا انتظام اس طرح کیا کہ جتنی طبیعت میں رکاوٹیں تھیں وہ ساری کی ساری اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کے ذریعے دور ہو گئیں. اور میں مولانا یاسر صاحب کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس سفر میں بہت محبت کے ساتھ رفاقت کا حق ادا کیا. دل تو یہ چاہتا تھا, مجھے پتا ہے کہ یہ پورا علاقہ الحمدللہ اپنے ہمارے دوستوں سے, ہمارے محبت کرنے والوں سے, چاہنے والوں سے, ہمارے اپنے دارالعلوم کے فضلاء سے بھرا ہوا ہے اور ہر ایک سے دل چاہتا تھا کہ ملاقات بھی ہو اور ان کی زیارت بھی ہو, ان سے ملنے کا شرف بھی حاصل ہو. لیکن انفرادی طور پر ہر ایک سے ملنا اس مختصر وقت میں بہت مشکل تھا. تو اللہ تعالیٰ مولانا یاسر صاحب کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ انہوں نے یہاں پر مسجد میں حاضری کی دعوت دی اور اس کے نتیجے میں الحمدللہ آپ سب حضرات کی زیارت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے. اس مختصر وقت میں کیا آپ کے سامنے عرض کروں, لیکن بزرگوں سے جو دو تین باتیں سنی ہوئی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے دل میں بٹھا دی ہیں, اللہ تعالیٰ ان پر عمل کی بھی توفیق عطا فرما دے, وہ عرض کرتا ہوں. کیونکہ دین کی بات وہ کسی لمبی چوڑی تقریر کی محتاج نہیں ہوتی. اگر کہنے والے کے دل میں اخلاص ہو,
और सुनने वाले के दिलों में भी इखलास हो तो छोटी सी बात असर कर जाती है। और अगर खुदा ना करे इनमें से किसी चीज़ का फुकदान हो तो लंबी चौड़ी तकरीरें भी बेकार हैं, उनका भी कोई फ़ायदा हासिल नहीं होगा। मुझे याद आता है कि एक मर्तबा एक सहाबी ने नबी करीम सरवरतु आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये दरख्वास्त की कि या रसूलल्लाह मुझे कोई नसीहत फरमाइए और मुख्तसर फरमाइए, यानी नसीहत मांग भी रहे हैं और साथ में ये शर्त भी लगा रहे हैं कि नसीहत मुख्तसर हो। अब अगर कोई मेरे जैसा होता तो जवाब में ये कहता कि खुदा के बंदे तुम मेरे ऊपर पहले ही से शर्तें कायदे लगा रहे हो कि मुख्तसर बात करूं और नसीहत भी मांग रहे हो, अगर नसीहत मांगनी है तो मुझ पर छोड़ दो, मैं जो नसीहत करना चाहूँ वो कर दूँ। लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इस पर कोई बुरा नहीं मनाया कि वो ये भी कह रहा है कि नसीहत करो और ये भी कह रहा है कि मुख्तसर करो। तो दो जगह ये वाक़या आया है और एक जगह ये फरमाया जवाब में कि एक नसीहत फरमाई कि तुम्हारी जबान अल्लाह के जिक्र से तर रहे, बस ये नसीहत तुम्हारी, तुम्हारी जबान अल्लाह ताला के जिक्र से तर रहे, यानी हर वक्त तुम्हारी जबान पर अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र हो। और दूसरे के एक वाक़े में रिवायत में यह है कि आपने फरमाया उस जब उस शख्स ने कहा कि मुझे बताइए, उन सहाबी ने पूछा कि या रसूलल्लाह कोई मुझे नसीहत कीजिए और मुख्तसर कीजिए, तो फरमाया ला तग़ज़ब, अल्लाह गुस्सा ना करना, बस अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी करीम सरवरतु आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में हर मौके पर वो बात डालते थे जो उस वक्त मुखातब के लिए फायदेमंद हो। तो ऐसा लगता है कि वो साहब इस नसीहत के मोहताज थे, गुस्सा बहुत करते होंगे और गुस्से में बाद औकात इंसान हुदूद से तजावुज कर जाता है, इसलिए मुख्तसर नसीहत ये फरमाई कि गुस्सा ना करना। अब ये गुस्सा इतनी बड़ी बीमारी है कि इंसान को उसका पता नहीं चलता, उससे इतनी बीमारियां, इतने गुनाह, कबीरा गुनाह उससे पैदा होते हैं, तकब्बुर इससे पैदा होता है, तकब्बुर इससे पैदा होता है कि अपने आप को आदमी बड़ा समझता है, इस वास्ते गुस्सा करता होता है कि मैं ही हूं जो कुछ हूं, मेरी राय दुरुस्त है दूसरों की गलत है, मैं ऊंचा हूं दूसरे नीचे हैं, मैं इज्जत वाला हूं दूसरों की कोई इज्जत नहीं है, तकब्बुर इससे पैदा होता है और दिलाजारी इससे पैदा होती है। किसी मुसलमान का दिल दुखा देना, किसी भी मुसलमान का दिल दुखा देना यह कबीरा गुनाह है। लोग समझते नहीं है कि लोग समझते हैं कबीरा गुनाह होता है शराब पीना, जिना करना, अलयाद बिल्ला, इनको गुनाह कबीरा समझते हैं, लेकिन किसी मुसलमान को तकलीफ पहुंचाना या उसके दिल तो उसका दिल तोड़ देना या उसके दिल को तकलीफ दिल को आजार पहुंचाना, दिल आजारी करना, ये भी कबीरा गुनाह है। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान वो है जिसकी जबान और उसके हाथ से दूसरे महफूज हों। अगर तुम्हारी जबान से महफूज नहीं है लोग, जो तुम्हारे जी में आता है कह गुजरते हो, तो तुम फिर मुसलमान नहीं हो सही माना में। इसलिए फरमाया रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मुस्लिम जो है वो सलामती से निकला है, सलामती, तो मुस्लिम तो पैगाम ही सलामती का देता है,
अपना हो पराया हो, अपना अजीज हो रिश्तेदार हो गैर हो कोई हो, उसके लिए सलामती का पैगाम। आप देखिए सबसे पहले मिलते वक्त जब दो मुसलमान मिलते हैं तो क्या फरमाया गया, क्या कहो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। तो मिलते ही मुसलमान का जो पहला पैगाम होता है वो सलामती का हो कि दूसरे अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर सलामती नाजिल करे। और इसमें इशारा इस तरफ भी है कि जब तुम दूसरों को सलामती की दुआ दे रहे हो और सलामती का पैगाम दे रहे हो तो तुम जरा सोचो कि अब मैं इसके साथ जो रवैया इख्तियार करूंगा उसमें सलामती है या नहीं। एक तरफ तुम क्या हो, सलामती हो तुम्हारे ऊपर अल्लाह की, रहमत हो तुम्हारे ऊपर, बरकतें हो तुम्हारे ऊपर, और दूसरी तरफ तुम उसको बुरा भला कह रहे हो, तुम उस पर गुस्सा कर रहे हो, तुम उसके साथ बदकलामी कर रहे हो, तो ये क्या सलामती हुई? वो मुसलमान की बात नहीं है, मुसलमान का शेबा ये नहीं। मुसलमान का शेबा यह है कि वो दूसरे के लिए सलामती का सबब बने, पैगाम यही दे। तो फरमाया एक जुमला, ला तग़ज़ब, अगर इंसान गुस्सा छोड़ दे, गुस्सा छोड़ दे यानी आदमी जब उसको इश्तेआल हो रहा हो किसी बात के ऊपर और अंदर से दिल खोल रहा हो कि मैं इसका मुंह नोच डालूं, मैं इसको बुरा भला कह दूं, मैं इसको गालियां दूं, उस वक्त में इंसान अगर अपने आप पर काबू कर ले तो ये सबसे बड़ा बहादुर है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बहादुर वो नहीं है जो दूसरे को लड़ाई में पछाड़ दे, बहादुर वो है कि जब उसको गुस्सा आए तो गुस्से की हालत में वो अपने आप को काबू में रखे और गुस्से की कैफियत जो है वो उसको गलत बात कहने पर मजबूर न करे। वो है शहीदी, वो है बहादुर जो अपने नफ्स के ऊपर काबू पाए। तो इतनी छोटी सी नसीहत फरमाई, ला तग़ज़ब, वो गुस्सा ना करना, तो उसके नतीजे में पता नहीं कितनी बुराई, अगर वो इस पर अमल करे, हम करें अमल, अमल के गुस्सा ना हो। अरे सारी बहादुरी अपने मातहतों पर जिताते हो, अपनी बीवी पर जब जिताते हो, अपने औलाद पर जिताते हो, सारी बहादुरी के जो तुम्हारे सामने खड़े होकर तुम्हारा जवाब भी नहीं दे सकते। ये रसूल करीम सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है कि खैरुकुम खैरुकुम लिनिसाई बाना खैरुकुम लिनिसाई औ कमा قال सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हें सबसे बेहतर वो है इंसान, सबसे बड़ा बेहतर इंसान वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करने वाला, और मैं तुम मैं सबसे ज्यादा अपनी बीवियों के साथ बेहतर सलूक करने वाला हूं। अब ये सारा गुस्सा जो है आजकल मर्द ये समझता है कि मैं चूंकि हेड ऑफ द फैमिली हूं, मैं इस खानदान का सरबरा हूं और बीवी मेरी मातहत है, तो सारा गुस्सा उस पर उतरता है। उसके नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला की नाराजगी होती है कि जो आदमी गुस्सा ज्यादा करे अपना हक करे। तो मेरे भाइयों, ये एक मुख्तसर नसीहत है जो नबी करीम सर्वरे-दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, अगर हम इस पर अमल कर लें तो अल-काज़िमीन अल-गैज़ बल आफीन अन-नास, गुस्से को पी जाने वाले और लोगों से दरगुजर करने वाले। अपना हक छोड़ दो, चाहे अपना हक छोड़ना पड़े, अरे ये चंद दिन की दुनिया है, कितने दिन की दुनिया है, अगर इसमें अपना हक छोड़ दिया और किसी को माफ कर दिया, उस माफी के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला ने जो नेमतें जन्नत की रखी हुई हैं वो यहां आप उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते।
तो अल्लाह ताला हमें आपको इसकी तौफीक अता फरमाए कि गुस्सा ना करें और जिससे भी बात हो हुस्ने खुलुक के साथ हो। एक हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद मरवी है जो हमेशा याद रखना चाहिए कि अगर मैं किसी दुखी इंसान को के दुख को दूर कर दूं किसी भी तरह उसके दुख को दूर कर दूं तो मेरी इस मस्जिद यानी मस्जिद नबवी में मुझे एक महीना एतकाफ करने से ज्यादा अफजल है। अल्लाह अकबर, तसव्वुर करो एतकाफ किसका? नबी का। किसकी तरफ से? रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से। और फरमाते हैं कि एक महीना में मैं इस मस्जिद नबवी में एतकाफ करूं, इससे ज्यादा मैं अफजल और बेहतर समझता हूं कि किसी दुखी इंसान का दुख दूर कर दूं। यह है इस्लाम, यह है अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात के बजाय इसके कि दूसरे का दिल दुखाएं, दिल आजारी करें, गुस्सा करें, उससे उसके बजाय उसका दुख दूर करो। तो एक मुख्तसर नसीहत तो ये थी जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। और दूसरे रिवायत में जो आता है, दूसरे किसी दूसरे साहब का वाकया होगा, उन्होंने पूछा कि मुख्तसर नसीहत फरमाइए, तो फरमाया कि तुम्हारी जबान अल्लाह के जिक्र से तर रहे। क्या माना? कि अपने जबान पर हर वक्त कोशिश करो कि अल्लाह ताला का कोई जिक्र हो। जिक्र क्या? जिक्र की बहुत सी सूरतें हैं। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, कोई भी इनमें से जिक्र हो, दुरूद शरीफ हो, वो भी अल्लाह के जिक्र है, तो उससे तुम्हारी जबान तर रहे। ये हर वक्त जो हमारी जबान चलती रहती है मुख्तलिफ कामों के अंदर, अगर चलते फिरते उठते बैठते हमारे जबान के ऊपर अल्लाह का जिक्र हो, सुभान अल्लाह हो, अल्हम्दुलिल्लाह हो, ला इलाहा इल्लल्लाह हो, अल्लाहु अकबर हो, दुरूद शरीफ हो, तो ये जबान का जो जिक्र है ना, ये भी समझ लो, बाद लोग ये समझते हैं कि ये आदमी जो है ये जिक्र तो वो है जो दिल से हो, बेशक दिल से होना बड़ी बात है, लेकिन दिल से होने की सीढ़ी यही जबान है। जिन लोगों को जबान से जिक्र करने की तौफीक नहीं होती, उनको दिल से भी जिक्र करने की तौफीक नहीं होती। ये जिक्र चाहे जबान से हो, सिर्फ जबान से हो, चाहे तुम्हारा दिल कहीं और लगा जा रहा हो, दिमाग कहीं और हो, लेकिन याद रखो कभी ये फायदे से खाली नहीं होता। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, कुतुबुल इरशाद हमारे सिलसिले के कुतुबुल इरशाद हजरत मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह का जिक्र खा किसी कितनी ही बेदिली से क्यों ना हो, अल्लाह का जिक्र चाहे कितनी ही बेदिली से क्यों ना हो, कभी फायदे से खाली नहीं होता। जिस शख्स को जबान से जिक्र करने की आदत है, चलते फिरते उठते बैठते उसके जबान के ऊपर अल्लाह का जिक्र है, तो वो यकीनन रफ्ता रफ्ता उसके दिल को अल्लाह ताला की तरफ माइल करेगा। और भाई एक बात और अर्ज करके जो मैंने अपने बुजुर्गों से सुनी है कि एक होता है जबान का जिक्र, उसकी तो कोशिश करते ही रहना चाहिए कि आदमी चलते फिरते हो कुछ मामूल बनाकर रोजाना सुबह को फजर की नमाज पढ़ने के बाद चंद बातें अर्ज करता हूं कि थोड़ा सा सबसे पहले कुराने करीम की तिलावत, उसके बगैर कोई दिन खाली नहीं होना चाहिए। सबसे पहले कुराने करीम की तिलावत, एक पारा हो, आधा पारा हो, मैं कहता हूं पाव पारा ही हो,
लेकिन कुछ ना कुछ तिलावत हो, उसके बगैर आदमी बाहर ना निकले, कोई काम ना करे जब तक तिलावत ना कर ले। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सी दुआएं सिखाई हैं जिनको अदियाए बासूरा कहा जाता है। वो दुआएं मुनाजात मकबूल में जमा की हुई हैं, और भी अलहिज़बुल आज़म है और बहुत सी किताबें हैं जिनमें वो दुआएं मज़कूर हैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। एक एक दुआ ऐसी है कि अगर एक मर्तबा की दुआ कबूल हो जाए तो इंसान का बेड़ा पार हो जाए, उसका मामूल हो जाए। उन्होंने कहा मकबूल की एक मंजिल 5 मिनट लगते हैं, 5-7 मिनट पढ़ने में, और फिर कुछ तस्बीहात, सुबहान अल्लाह बिहम्दिही, सुबहान अल्लाह अज़ीम 100 मर्तबा, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 3 कलिमा 100 मर्तबा, इस्तिग़फ़ार अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु हय्युल क़य्यूम, ये 100 मर्तबा, और दुरूद शरीफ 100 मर्तबा। इस सारे काम में अगर देखा जाए तो 25-30 मिनट ज़्यादा आधा घंटा लगता। हर मुसलमान इसको पल्ले बांध ले कि वो उस वक्त तक घर से नहीं निकलेगा किसी काम के लिए जब तक के वो ये आधे घंटे का काम न कर ले। तिलावत, मुनाजात, अज़कार, ये 4 अज़कार मैंने बताए। फिर चलते फिरते उठते बैठते कहने की भी आदत रहे तो अल्लाह तबारक बता रहे इंशाल्लाह जिक्र करने वालों में से शामिल फरमाएंगे। मुज़ाकिरिनल्लाह कसीरन मुज़ाकिरा, और फिर 2 बातें और कि अपनी हर छोटी बड़ी हाजत हर वक्त अल्लाह ताला से मांगने की आदत डालें कि मैं अभी घर से निकल रहा हूँ, या अल्लाह जिस काम के लिए जा रहा हूँ उसको मेरे लिए आसान कर दीजिए, घर में दाखिल हो रहा हूँ, या अल्लाह घर वालों को अच्छी हालत में पाऊँ, उनको खराबी से देखूँ, सवारी पर सवार सवारी पर जाना है, सवारी या अल्लाह आसानी से अता फरमा दीजिए, सवार हो गए तो या अल्लाह आसानी से मंजिल तक पहुँचा दीजिए। हर हाजत छोटी बड़ी अल्लाह से, हाँ तक के हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम्हारे जूते का तस्मा भी टूट जाए तो अल्लाह से मांगो। अब अगर जूते का तस्मा टूट जाए तो भाई आदमी सोचेगा भाई किसी मोची के पास जाएं उससे जाके ठीक कराएं, नहीं, फरमाया कि पहले अल्लाह मियाँ से मांगो, या अल्लाह मेरे जूते का तस्मा टूट गया उसको ठीक कर दीजिए। क्यों? असल बात तो यह है कि करने वाला वही है। अगर फर्ज करो कि आप निकले जूते का तस्मा ठीक कराने के लिए, मोची नहीं मिलता जो ठीक करे, मिलता है तो इतने पैसे मांगता है कि आपको देने की कुदरत नहीं है, 1000 रुकावटें पैदा हो सकती, लिहाजा पहले अल्लाह से मांगो फिर मोची को तलाश करो। बीमार हो गया हो तो पहले अल्लाह से मांगो फिर डॉक्टर के पास जाओ। तो हर हाजत अल्लाह ताला से मांगने की आदत, और अल्लाह की हर नेमत पर शुक्र अदा करने की आदत। या अल्लाह आपका शुक्र है कि आपने मुझे अच्छा कर दिया, आप या अल्लाह आपका शुक्र है आपने मुझे खाने को दिया, अल्लाह आपका शुक्र है कि आपने मुझे पीने को दिया, हर हर चीज पर शुक्र। जब बंदा इसका आदि हो जाता है, दिल दिल में चाहे हो, दिल ही दिल में, तो जो जो वो अल्लाह से दुआ मांगता है अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है। ये जो कहते हैं ना लोग दुआ कबूल नहीं हो रही, दुआ कबूल नहीं हो रही, अरे दुआ तो पहले ही लम्हे में कबूल हो जाती है। क्यों? इसलिए कि दुआ खुद इबादत है, और दुआ करने का अजर उसी वक्त हमारे नामा अमाल में लिख दिया जाता है। अब जो मांग रहे हो जो चीज, वो अल्लाह ताला की हिकमत है कि वो अगर आपके लिए बेहतरी होगी देंगे
बेहतर नहीं होगी तो नहीं देंगे, उससे अच्छी चीज दे देंगे। तो दुआ की आदत और शुक्र अल्लाह ताला का। तो ये चंद बातें हैं जो इस वक्त मुतफर्रिक तौर से ज़हन में आ गई। अल्लाह तबारक व तआला हमें आपको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। खुलासा फिर अर्ज कर देता हूँ, एक तो ये कि दूसरे मुसलमान को राहत पहुँचाओ, तकलीफ ना पहुँचाओ। ला तग़ज़ब, किसी को भी तकलीफ ना पहुंचे, तुम्हारी जबान से, तुम्हारे हाथ से, तुम्हारे अमल से तकलीफ ना पहुंचे। और गुस्सा ना करो और अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र कसरत से, और उसका दिन का आगाज अल्लाह के जिक्र से होना चाहिए, जिसमें तिलावत कुरान सबसे मुकद्दम। एक एक हर्फ पर अल्लाह ताला दस दस नेकियां लिखते हैं। जो बंदा तिलावत करने का आदी होता है तो के रोजाना तिलावत जरूर करेगा तो अल्लाह तबारक व ताला उसको नाकाम करेंगे, आग में जलाएंगे। जो अल्लाह के कलाम को पढ़ने का आदी है उसको अल्लाह ताला आग में जलाएंगे, उसको नाकाम करेंगे। तो तिलावत, दुआएं, जिक्र और इस्तग़फ़ार और दुरूद शरीफ और अल्लाह ताला की हर हाजत अल्लाह से मांगना, हर नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करना। या अल्लाह अपने रहमत से हम सबको उसकी तौफीक अता फरमा और अपना क़ुर्ब ख़ास अता फरमा। बाख़िर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल। दुआ कर लें, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आली सय्यिदिना मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم اقبل فضلك وكرمك في رحمتك ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہمارے تمام چھوٹے بڑے اگلے پچھلے ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ ہمارے اعمال و اخلاق کی اصلاح فرما یا اللہ ہمیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کی توفیق अता फरमा। या अल्लाह अपने फजल व करम से हमसे हर बबा और बला को दूर फरमा दे। या अल्लाह हमारी शामत अमाल को दूर फरमा दे। मुसलमान जहाँ जहाँ भी ऐ अल्लाह ज़ुल्म व सितम का शिकार हैं, मुसीबतों का शिकार हैं, ऐ अल्लाह अपने रहमत से उनको निजात अता फरमा दे। या अल्लाह उनको निजात अता फरमा दे। या अल्लाह तमाम हाजरीन को उनके तमाम जायज़ मकासद में कामयाबी अता फरमा। या अल्लाह हम में, हमारे मुतअल्लिकीन में जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिल आजिल अता फरमा। जो तंगदस्त हैं उनके तंगदस्ती को दूर फरमा। जो बेरोज़गार हैं अल्लाह उनको हलाल वासे रोज़गार अता फरमा। या अल्लाह जो और किसी तरह परेशान है अपनी रहमत से उनकी परेशानी को दूर फरमा दे। वसल्लल्लाहु ताला अला खैरि खल्क़ि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन। आमीन बिरहमतिक या